हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे फॉर यू। काली खांसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। यह हीमोफिलस परटूसिस बैक्टीरिया के कारण होती है। यह एक दूसरे के संपर्क में आने पर फैलती है और ज़्यादातर बच्चों में होती है। काली खांसी की शुरुआत सिंपल खांसी के रूप में होती है, लेकिन धीरे धीरे यह बढ़ती जाती है और इतनी बढ़ जाती है कि खांसते खांसते फेस रेड हो जाता है और कई बार इस रोग में वॉमिटिंग आनी भी स्टार्ट हो जाती है और पेशेंट को हल्का हल्का फीवर भी रहता है। आज मैं आपको कुछ ऐसी होम रेमेडीज बताने जा रही हूँ जिसे अप्लाई करके आप काली खांसी से निजात पा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं काली खांसी के इलाज के बारे में। नंबर 1, केले के पत्ते को जलाकर राख बना लीजिए और थोड़ी थोड़ी बच्चों को चटाइए। इसके कुछ ही दिनों के यूज से बच्चे की खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। नंबर 2, 100 से 200 ग्राम तक काली बकरी का दूध 2 वीक तक बच्चे को पिलाने से काली खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 3, 1/4 स्पून नारियल का तेल हर रोज बच्चे को पिलाने से काली खांसी से छुटकारा मिलता है। नंबर 4, भुनी हुई फिटकरी में थोड़ी सी शक्कर मिलाकर 3 बार खाने से काली खांसी सिर्फ 2 दिन में ठीक हो जाती है। ध्यान रखें, फिटकरी की क्वांटिटी बहुत कम होनी चाहिए। नंबर 5, 2 स्पून कर्ड में 1 स्पून चीनी मिलाकर और थोड़ी सी काली मिर्च मिलाकर चाटने से काली खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। फ्रेंड्स, मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी अगर आपको थोड़ी सी भी बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल एंड बाय बाय।